ମହୁମାଛି ପୃଥିବୀର ଏକ ସର୍ବୋତ୍କୃଷ୍ଟ ଜୀବ। ଏହାର ପ୍ରକୃତି ଉପରେ କୌଣସି କୁପ୍ରଭାବ ନଥାଏ। ମାତ୍ର ଏହି କୀଟର ଅନୁପସ୍ଥିତି ଯୋଗୁଁ ଫସଲରେ ପରାଗ ସଙ୍ଗମ ହ୍ରାସଜନିତ କ୍ଷତି ହେବା ସହ ବିବିଧ ବୃକ୍ଷରାଜି ଜୀବଜଗତ ବିଶେଷ କରି ମାନବ ସମାଜ ଲୋପ ପାଇଯିବାର ଆଶଙ୍କା କରାଯାଏ। ମହୁମାଛି ଏକ ଅତି ଉପକାରୀ ସୁସଂଗଠିତ ସାମାଜିକ କୀଟ। ଆଦିମ କାଳରୁ ଏହା ଆମ ସଂସ୍କୃତି ସହ ଜଡ଼ିତ। ମହୁମାଛିମାନେ ପ୍ରାକୃତିକ ପରିବେଶରେ ରହି ମହୁ ସଂଗ୍ରହ କରି ତାଙ୍କ ବସାରେ ସାଇତି ରଖିଥାନ୍ତି ଓ ଲୋକମାନେ ବିଭିନ୍ନ ଉପାୟରେ ମହୁମାଛିମାନଙ୍କୁ ମାରିଦେଇ ବା ଘଉଡ଼ାଇ ଦେଇ ତାଙ୍କ ବସାରୁ ମହୁ ଫେଣାଗୁଡ଼ିକୁ ଆଣି ଚିପୁଡ଼ି ସେଥିରୁ ମହୁ ବାହାର କରିଥାନ୍ତି। ସେହି ପୁରାତନ ପଦ୍ଧତିରେ ସଂଗ୍ରହ କରାଯାଇଥିବା ମହୁର ଗୁଣାତ୍ମକ ମାନ ଅତି ନିମ୍ନ ସ୍ତରର ଓ ତା ସହିତ ମହୁମାଛି ବଂଶ ମଧ୍ୟ ହ୍ରାସ ପାଇଥାଏ। ବିଶୁଦ୍ଧ ମହୁ ପାଇବା ପାଇଁ ଲୋକମାନେ ସାଧାରଣତଃ ବୈଜ୍ଞାନିକ ପ୍ରଣାଳୀରେ ମହୁମାଛି ପାଳନ କରିଥାନ୍ତି, ଯାହାଦ୍ୱାରା ମହୁମାଛିମାନଙ୍କୁ ନ ମାରି ଅତି ସହଜ ଓ ସରଳ ଉପାୟରେ ବିଶୁଦ୍ଧ ମହୁ ଅମଳ କରାଯାଇଥାଏ। ଏହି ପଦ୍ଧତି ଉପଯୋଗ କଲେ ଉଭୟ ମହୁମାଛିଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା ଓ ମହୁ ଉତ୍ପାଦନ ଦିନକୁ ଦିନ ବୃଦ୍ଧି ପାଏ। ଏବେ ମହୁମାଛି ପାଳନର ଚାହିଦା ଆମ ରାଜ୍ୟ, ଦେଶ ଏବଂ ବିଶ୍ୱରେ ମଧ୍ୟ ବଢ଼ି ଚାଲିଛି। ବୈଜ୍ଞାନିକ ପ୍ରଣାଳୀରେ ମହୁମାଛି ପାଳନ ଅତି ସରଳ, ବ୍ୟୟ ସାପେକ୍ଷ, ପରିବେଶ ଉପଯୋଗୀ ଓ ଗ୍ରାମୀଣ ବ୍ୟକ୍ତିମାନଙ୍କୁ ରୋଜଗାର ଯୋଗାଇବା ଭଳି ଏକ କୁଟୀର ଶିଳ୍ପ। ବୟସ, ଶିକ୍ଷାଗତ ଯୋଗ୍ୟତା, ଲିଙ୍ଗଗତ ପ୍ରଭେଦ ଓ ବୃତ୍ତି ଯାହା ବି ହେଇଥାଉ ନା କାହିଁକି, ଯେକୌଣସି ବ୍ୟକ୍ତି ଇଚ୍ଛା କଲେ ଏହାକୁ ଏକ ଆମୋଦଦାୟକ କାର୍ଯ୍ୟ ଅଥବା ବ୍ୟବସାୟ ଭିତ୍ତିକ ଶିଳ୍ପ ଭାବରେ ଗ୍ରହଣ କରିପାରିବେ। ବିଶେଷ କରି ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳରେ ରହୁଥିବା ଶିକ୍ଷିତ, ଅର୍ଦ୍ଧଶିକ୍ଷିତ, ବେରୋଜଗାର ଯୁବକ ଯୁବତୀ ଓ ସ୍ୱୟଂ ସହାୟକ ଗୋଷ୍ଠୀ, ମହିଳା, ଅନୁସୂଚିତ ଜାତି ଓ ଜନଜାତିର ଲୋକମାନେ ମହୁମାଛି ପାଳନକୁ ଏକ ଜୀବିକା ଅର୍ଜନ ବା ଆନୁଷଙ୍ଗିକ ରୋଜଗାର ବା ବ୍ୟବସାୟ ଭିତ୍ତିକ ଏବଂ ଲାଭଦାୟକ ରୋଜଗାରର ପନ୍ଥା ଭାବେ ଗ୍ରହଣ କରିପାରିବେ। ମହୁ ମାନବ ସମାଜ ପାଇଁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ଏକ ଅନନ୍ୟ ଅବଦାନ ଏବଂ ଏହାର ଉପାଦେୟତା ବିଭିନ୍ନ ମାଙ୍ଗଳିକ କାର୍ଯ୍ୟରେ ବ୍ୟବହାର ପ୍ରାୟ ସର୍ବଜନ ବିଦିତ। ସପ୍ତଫେଣୀ ମହୁମାଛି ପାଳନ ଦ୍ୱାରା ମହୁ ବ୍ୟତୀତ ମହମ, ରୟାଲ ଜେଲି, ପରାଗ ରେଣୁ, ମହୁମାଛି ବିଷ, ମହୁମାଛି ଦଳ ଉତ୍ପାଦନ କରି ଜଣେ ନୂଆ ଚାଷୀ ଲାଭବାନ ହୋଇପାରିବ। ସପ୍ତଫେଣୀ ମହୁମାଛି ପାଳନ ପାଇଁ ଆମ ରାଜ୍ୟର ଜଳବାୟୁ, ପର୍ଯ୍ୟାପ୍ତ ଜଙ୍ଗଲ ଓ କୃଷିଭିତ୍ତିକ ପରିବେଶ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଉପଯୋଗୀ। ଜୈବ ବିବିଧତାର ସୃଷ୍ଟି ଓ ସୁରକ୍ଷା ଏବଂ ଆଜିର ସମନ୍ୱିତ ଚାଷ ପଦ୍ଧତିରେ ମହୁମାଛିର ଭୂମିକା ଅତି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ। ଆମ ରାଜ୍ୟରେ ପର୍ଯ୍ୟାପ୍ତ ପରିମାଣର ମହୁମାଛି ଚରା ବୃକ୍ଷ ଯଥା ନିମ୍ବ, କରଞ୍ଜ, ୟୁକାଲିପଟାସ, ପୋଲାଙ୍ଗ, ଶିଶୁ, ତେନ୍ତୁଳି, ଶିରିଷ, ବରକୋଳି, ଜାମୁକୋଳି, ସଜନା, ନଡ଼ିଆ, ପଦ୍ମ ଓ କଇଁଫୁଲ ଇତ୍ୟାଦି ରହିଛି, ଯାହାକି ମହୁମାଛି ପାଳନ ପାଇଁ ବହୁତ ସହାୟକ। ମହୁମାଛି ପାଳନ ପାଇଁ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ସ୍ଥାନ ବା ଜମିର ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ।
निज घर परिसर मध्यरे जणे चाषी 8 ରୁ 10ଟି महु बाक्स अति सहजरे रखिपारिबे। एथिपाई सामयिक दृष्टि देबाकु पड़िथाए ओ अधिक खर्च किंबा उन्नत जंत्रपातिर आवश्यकता हुए नाही। निरंतर प्रजनन प्रवृत्ति जोगु थरे महुमाछी पालन आरंभ कले एहा अविराम चली थाए। मात्र एथि निमंते नियमित भावे सुपरिचालना आवश्यक होइथाए। प्रत्यक्ष अपेक्षा परोक्ष उपाय महुमाछी पालनरू अधिक उपकार मिलिथाए। महुमाछी द्वारा हेउथिबा पराग संगम जोगु पनीपरिबा, फल गछ और तैलबीज फसल गुड़िकर अमल करने सहित बिहनर गुणात्मक मान मध्य बढ़िथाए। वैज्ञानिक प्रणाली रे सफल महुमाछी चाष करबाकु हेले प्रशिक्षण बा तालीम नेबा निहाती आवश्यक। एहाद्वारा महुमाछी पालनर वैज्ञानिक दृष्टिकोण एवं प्रयोगात्मक प्रणाली सम्बन्धरे ज्ञान मिलिथाए ओ महुमाछी बिंधिबार भय मनरु संपूर्ण रूपे दूर होई जाइथाए। मुख्यतः 5 किसमर महुमाछी यथा बाघुआ, सप्तफेणी, डाली, निकुटी और विदेशरू आनीत आपिस मेलिफेरा आम राज्य रे देखा जाए। गोटिए राणी माछी 300 ରୁ 100 पुरुष माछी और 20,000 ରୁ 25,000 कर्मी माछी को नहीं महुमाछी दल गठित होइथाए। राणी माछी आकार रे बृहत्तम, तंबालिया, डेणा देह तुलना रे छोट, पूर्णता प्राप्त माई और एहार मुख्य कार्य अंडा देवा और वंश वृद्धि। दिनकू 300 ରୁ 800 अंडा दिए। प्राय 2-3 वर्ष जाए बंचे, 1.5 वर्ष जाए सक्रिय रहे। दल को श्रृंखलित करी रखे। अधिक दिन राणी विहीन रहिले दल लोप पाई जाए। कर्मी माछी एमाने आकार रे सबुठारु छोट, तंबालिया, डेणा देह लंब संगे समान, 6 सप्ताह ରୁ 6 मास जाए बंचे। राणीर निर्देश अनुसार खोप और बसा सफा करिबा, फेणा गढ़िबा, घर करिबा, महूकु साइती रखिबा इत्यादि सबु काम सेमाने करंती। बसारे 3 सप्ताह काम कला परे अवशिष्ट कार्यकाल मध्यरे पराग रेणु, मकरंद और पानी संग्रह करंती। दलर सुरक्षा पाई शत्रु को लाहुडरे बिंधंती। पुरुष माछी केवल संगम ऋतुरे देखा जाती। राणी ठारू आकार रे छोट और कर्मी ठारू बड़, देखिबाकू कला और मोटा, देह ठारू डेणा बड़, लाहुड विहीन। एमाने कर्मी माछी ठारू बहुत अधिक परिमाण रे खाद्य खाआंती। एमानंकर मुख्य काम अटे राणी सह संगम करिबा। नुआ राणी संगम सारी अंडा देबाकू आरंभ कले पुरुष माछी मानंकू जंता साहाय्य रे धरी मारी देबा उचित। राणी, पुरुष और कर्मी माछींको खोप मध्य देखिबाकू भिन्न भिन्न। महुमाछींक बसारे सेमाने महु और शाबकंकु खाइबाकू देबाकू पराग रेणु मध्य अलगा खोपरे साइती रखिथांती। मकरंद और पराग रेणु महुमाछीर प्राकृतिक खाद्य। सप्तफेणी महुमाछी जदिओ अनेक दूर उड़ी पारे, तथापि से केवल 1 किलोमीटर व्यासार्थ मध्यरे थिबा फूल गछरु मकरंद और पराग रेणु संग्रह करिथाए। 1 किलोमीटर व्यासार्थरे महुमाछी को मकरंद, पराग रेणु बा उभय जोगेई पारुथिबा भली प्रचुर चरा वृक्ष थिबा स्थान रे महुमाछी चाष करंतु। परिष्कार परिच्छन्न, वायु चलाचल युक्त, यथेष्ट छाई, सूर्य किरण और यथेष्ट निर्मल जल थिबा स्थान, मुख्य रास्ता ठारू दूर मात्र यातायात सुविधा थिबा शांत शीतल प्राकृतिक परिवेश एथिपाई उपयुक्त। निर्धारित स्थान रे 8 ରୁ 10 फुट व्यवधान रे निरापद स्टाण्ड उपरे महुमाछी बाक्स बसैबा उचित।
आम अंचल आईएसआई अनुमोदित काठ बाक्सरे सप्तफेणी महुमाछी रखी लालन पालन करा जाउअछि। एतद् व्यतीत आनुषंगिक उपकरण भावे स्टाण्ड, धूआं नली, महु निष्कासन यंत्र, पिंपुड़ी निरोधक जंता, डमी पटा, छुरी, राणी जाली, पुरुष माछी जंता, दल धरिबा बाक्स, न्यूक्लियस बाक्स, मुह जाली, हाथ मोजा इत्यादि आवश्यक। एही आवश्यकीय उपकरण निकटस्थ अग्रणी महुमाछी चाषींक ठारू संग्रह बा क्रय करिबाकू पड़िथाए। महुमाछी चाष आरंभ करने हेले डिसेम्बर ठारू एप्रिल मास मध्यरे प्राकृतिक दल और स्पार्म दल को धरी अथवा सरकारी संस्था, समवाय संस्था बा महुमाछी चाषींक ठारू विभाजित दल किणी करी महुमाछी चाष आरंभ करा जाई पारे। वर्ष सारा प्रति 7 रु 10 दिन व्यवधान रे नियमित बाक्स परीक्षा करिबा, खरा और शीत दिने उत्ताप नियंत्रण, वर्षा दिने वर्षारू सुरक्षा और बसंत ऋतु रे स्पार्म नियंत्रण निहाती आवश्यक। ऋतु अनुसारे परिचालना द्वारा महुमाछी पालन लाभदायक होइथाए। जानुआरी मार्च एहा महुमाछी वंशवृद्धि पाई अनुकूल समय। बाक्सर छात पटार भीतर पाखरे अनेक संख्यारे महुमाछी थिले उक्त दल विभाजन योग्य, तेणु दल विभाजन करंतु। दलरे स्थानाभावर निराकरण पाई शावक कक्ष उपरे मधु कक्ष स्थापन करंतु। आवश्यक हेले 8टी फेणा जगारे 5-6टी फेणा रखंतु। शावक कक्षर 2टी महुमाछी फेणा मध्यरे खाली फ्रेम रखी नुआ फेणा गढ़िबाकू सुजोग दियंतु। स्पार्मिंग बा प्राकृतिक विभाजन एड़ेइबा पाई अनुपयुक्त राणी को दलरू बाहर करि दियंतु। एप्रिल मे अत्यधिक उत्तापर प्रभावरू दलर सुरक्षा व्यवस्था करंतु। वायु चलाचल पाई सुविधा सृष्टि करंतु। दल निकटरे निर्मल जल मिलिबार व्यवस्था करंतु। जून सेप्टेम्बर महुमाछींक पाई एहा सबुठारु संकट समय, तेणु कृत्रिम खाद्य जोगाण व्यवस्था करंतु। बाक्सर चतुष्पार्श्व और तलपटा परिष्कार रखंतु। दल को सबल रखिबाकू चेष्टा करंतु। अक्टोबर डिसेम्बर खरा पागरे बाक्स निरीक्षण करंतु और बाक्स मध्यरे उत्ताप नियंत्रण सुविधा पाई डमी पटा व्यवहार करंतु। पुरुणा फेणागुड़ी को नष्ट करि दियंतु। दुर्बल दल को सबल दल सहित मिसाई दियंतु। पुरुष माछी सृष्टिर नियंत्रण करंतु। शत्रु और रोगरु सुरक्षा। सफल महुमाछी चाष पाई महुमाछीर मुख्य शत्रु यथा महम सलभ, बिरुड़ी, विभिन्न किसमर अष्टपदी, आसासिन बग, जंदा, पिंपुड़ी, बुढ़ियाणी आदि शत्रु, भूताणु और अणुजीव जनित रोग एवं तार लक्षण को जानी तार प्रतिषेधक बा दमन व्यवस्थार प्रयोग कले महुमाछी को सुरक्षा मिले। आवश्यक हेले विशेषज्ञों सह परामर्श करी निराकरण व्यवस्था ग्रहण करंतु। महु निष्कासन, शोधन एवं संरक्षण। मधु निर्गमन ऋतुरे फेणारे महु संचित होई 70-80% मुदी होईगले महु निष्कासन यंत्र साहाय्य महु निष्कासन करंतु और महु को 50-60 डिग्री सेंटीग्रेड उत्तापरे 15-20 मिनिट परोक्ष भावरे गरम करी छाणी काच बोतल रे रखंतु। महु निष्कासन समय रे जेमिति महु बेसी समय खोलारे न रहे सेथिप्रति दृष्टि देवा दरकार। एई सबु पद्धति अवलंबन करिबा सहित जणे चाषी अति कम रे 4-5टी महुमाछी दल रखी महुमाछी चाष आरंभ करिबा आवश्यक। महुमाछी चाषरू अमल प्राकृतिक परिवेश और परिचालना उपरे निर्भर करे। वैज्ञानिक प्रणाली रे महुमाछी चाष कले प्रथम 2 वर्ष मध्यरे नियोजित खर्च भरणा करी बाक्स पिछा प्रति वर्ष अति कम रे 3000 रु 3500 टंका पर्यंत लाभ पाई परिबे। चित्र बर्तमान आपण माने देखिकरी महुमाछी पालन केमिति करा जाय ता विषय आपनकर किछि सम्यक धारणा हेतिबो।
आउ यही जोटा कहया कथा कौन कि महुमाछी चाषटा आमर प्रकृत रे आमर प्रकृति बा आम परिवेश पई बहुत उपादेय आउ ताकू कले आमर परिवेश बहुत भल रहिबो। ता छड़ा एटा को करबा द्वारा जने व्यवसाय जदि जने चाहिला एटा को व्यवसाय भित्तिक करि परिबो नहले आमद प्रमोद पई रखि परिबो नहले आमर जो माने गरीब चाषी अछंती जो मानकर जीवन धारण पई किछि जीविका निर्वाह पई दरकार सेति पई मध्य महुमाछी चाष से माने करि परिबे। आहुरी केते जो माने कि किछि सरकारी कर्मचारी अछंती किंबा दुकान व्यवसाय सब करछंती से माने मध्य चाहिले एटा को आनुषंगिक रोजगार रो पंथा भाबे ग्रहण करिकरी एटा करि परिबे। एटा करिवा द्वारा मुख्य जिंस हला कोन ना महुमाछी भली उपकारी जीवर किछि अनिष्ट हेबो नाही आउ आमे जो प्रकृति पाइबा दुर्लभ द्रव्य गोटे अमृत तुल्य महू सेटा माने आपण मानकर जानिया पई कहबी जे एकमात्र खाद्य जोटा कि गोटे पोक मनीष मानक पई तयारी करछि एमिति खाद्य आपण पृथ्वी विषय रे पाइबेनी जोटा कि अन्य कोनोसी जीव मनीष मानक पई तयारी करूछि। तेणु एते सुंदर जिनसटा को पाइबा पई आमे महुमाछी चाष करबा दरकार। आ महुमाछी चाष करबा पई हेले कोन होउछि ना हमर समस्त ए जो वीडियो देखुचंती बा किछि बही पढ़ी दौरान ता द्वारा तांकर संपूर्ण भाव सुचारू रूपे बा सफल भाव में महुमाछी चाष करि परिबेनी। तेणु तांको तालीम नेबा निहाती दरकार। तालीम रे से माने महुमाछीर कौन कौन आवश्यकता से विषय रे वैज्ञानिक भित्तिक ज्ञान कौशल आहरण कला परे तापरे ताकू उपयोग करके महुमाछी चाष करें। आमर गाँ गहली रे बहुत चाषी अच्छा जो मैंने बर्तमान से माने तांकर करूचंदी महुमाछी चाष किंतु से माने भावुचंदी महुमाछी चाष सफल भाव कर किंतु प्रकृत रे से मानकर ज्ञान निश्चित भाव अच्छी किंतु से माने जदि आउ थरे वैज्ञानिक प्रणाली रे कौन उपायता अच्छी से विषय रे तालीम नियंती से मानकर अमल निश्चित भाव में अति कम रे 2 ରୁ 3 गुण हो गोटे गोटे बाक्स पिछा जड़े जड़े चाषी 2 किलो 3 किलो पाइक से भावती आम महू चाष सफल भाव करूँ किंतु जानिबा दरकार जे गाँ गहली रे गोटे बाक्स रु 8 ରୁ 10 किलो महू जदि उत्पादन कर न पारे ताले सीटा सफल महुमाछी चाष रे जीव नाही। तेणु सफल महुमाछी चाष पई वैज्ञानिक प्रणाली रे किमिति वैज्ञानिक प्रणाली ज्ञान कौशल को आहरण करिक किमिति महुमाछी चाष करिया पड़े से विषय रे जानिबा निहाती आवश्यक।